चलिए आज बात करते हैं एक कमाल की कहानी की। एक ऐसी यात्रा की जो एक साधारण से पल से शुरू हुई और एक बोलने वाले तोते के साथ एक गुप्त रास्ते तक ले गई। सोचिए, कहानी की शुरुआत किसी हेलो या हाय से नहीं होती। सीधा एक हुक्म आता है, एक रहस्यमयी आवाज में, मेरे पीछे आओ। दिन बिल्कुल आम था, वैसा ही जैसा हर रोज होता है। घर के बाहर का बगीचा, धूप और खेलकूद। पर यह वो साधारण दिन था जो हमेशा के लिए बदलने वाला था। और तभी अचानक से एक हरे रंग का तोता सामने आ गया। पर उसमें कुछ तो अजीब था। वो नॉर्मल नहीं लग रहा था। एक बोलने वाला तोता, मतलब ये कैसे हो सकता है? दिमाग में सबसे पहला सवाल तो यही आता है ना? हाँ, डर तो था थोड़ा सा, लेकिन उससे कहीं ज्यादा थी जानने की इच्छा। आखिर ये है क्या? और बस इसी उत्सुकता ने डर को पीछे छोड़ दिया। और इसी एक फैसले ने सब कुछ बदल दिया। यहीं से शुरू हुई एक अनजान रास्ते की कहानी, एक ऐसे रहस्य की ओर जिसका कोई नक्शा नहीं था। वो तोता आगे आगे और हम पीछे पीछे। गांव की गलियां, जाने पहचाने रास्ते, सब पीछे छूटते जा रहे थे और हम जंगल की तरफ बढ़ रहे थे। जैसे जैसे जंगल के अंदर जा रहे थे, रास्ता और डरावना होता जा रहा था। एक पल को तो लगा कि वापस लौट जाएं, पर नहीं, अब रुकना नहीं था। काफी देर चलने के बाद तोता एक बहुत ही पुराने विशाल पेड़ के पास जाकर रुक गया। ऐसा पेड़ जो सदियों से वहीं खड़ा हो। तोता उस पेड़ की एक डाल पर बैठा और फिर से वही आवाज आई, यही है सीक्रेट। सालों से छिपा हुआ वो राज अब बस कुछ ही कदम दूर था। अब दिल की धड़कनें तेज हो चुकी थीं। आखिर क्या था उस पेड़ में? क्या राज छुपा था? पेड़ के पास जाकर देखा तो यकीन ही नहीं हुआ। पेड़ के तने में एक दरवाजा। मतलब ये कैसे मुमकिन है? और दरवाजे के अंदर का नजारा, अरे बाप रे, वहां तो जैसे जादू की दुनिया थी। पुराने खजाने, चमकते हुए पत्थर, एक ऐसा सीन जो बस सपनों में ही देखा जा सकता है। और तभी तोते ने इस जगह का सबसे बड़ा राज खोला। उसने कहा, ये जगह सिर्फ उन लोगों को मिलती है जो हिम्मत करते हैं। सब कुछ ठीक चल रहा था और फिर अचानक पूरी की पूरी जगह कांपने लगी, जोर जोर से। तोते की आवाज में अब वो शांति नहीं थी, बल्कि एक चेतावनी थी। वो चिल्लाया, अब वापस जाओ। और इसके साथ ही वो जादुई पल खत्म हो गया। लेकिन कहानी अभी बाकी थी। सवाल ये था कि जब जादू चला जाता है तो पीछे क्या छोड़ जाता है? बस भागना था, जितनी तेजी से हो सके। पीछे मुड़कर देखने का भी टाइम नहीं था, क्योंकि सब कुछ ढह रहा था। और जैसे ही बाहर कदम रखा, दरवाजा गायब हो गया, मानो वो कभी था ही नहीं। अब सामने बस वही पुराना साधारण सा पेड़ था, और वो तोता, वो भी जा चुका था। सब कुछ खत्म। उस दिन घर लौटते हुए मन में बस एक ही ख्याल था। एक ऐसी बात समझ में आई जो किसी भी खजाने से कहीं ज्यादा बड़ी थी। कि असली खजाना वो चमकते हुए पत्थर या सोना नहीं था। नहीं, असली खजाना तो उस तोते की आवाज पर भरोसा करने की हिम्मत थी। क्योंकि पता है, एडवेंचर हमेशा हमें ढूंढता हुआ नहीं आता, कभी कभी हमें उसके पीछे जाना पड़ता है।